हेलो दोस्तों, मैं रोहित पटेल इंडियन हेल्पर टेक के साथ। और हमारा आज का वीडियो ये है कि हाउ टू डाउनलोड साउंड इफेक्ट इन वेरी इजी वे। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट किया जाए। तो दोस्तों आपको यूसी ब्राउज़र खोल लेना है। अगर आपके पास नहीं है तो आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड करना पड़ेगा और आपको यूसी ब्राउज़र खोल लेना है। यूसी ब्राउज़र खोलने के बाद आपको सर्च पर क्लिक करना है और आपको जैसा साउंड इफेक्ट चाहिए आपको वैसा सर्च करना है। जैसे मैं करता हूँ स्लैप का, स्लैप साउंड इफेक्ट दोस्तों ऊपर में दे दिया है, तो उस पर क्लिक कर देना है। और आपको उसके बाद सबसे फर्स्ट जो लिंक है डाउनलोड स्लैप साउंड इफेक्ट पेज 1, उस पर आपको क्लिक करना है। और उसके बाद आपको थोड़ा जूम कर देना है। और आपको दोस्तों जूम करने के बाद आपको पहले आपको सुनना है कैसा है, तो आपको वहाँ पर प्ले का जो है ना, जो सिंग लोगो, उस पर क्लिक करना है। आपको कंटिन्यू करके बहुत टाइम ले रहा है थोड़ा दोस्तों, थोड़ा नेट स्लो चल रहा है। देखा ना दोस्तों कितना बढ़िया से आवाज़ आया थप्पड़ का। उसके बाद डाउनलोड करने के लिए आपको डाउनलोड MP3 पे क्लिक करना है। उसके बाद डाउनलोड पे क्लिक करना है आपको। और दोस्तों ये डाउनलोड हो गया, देखिए डाउनलोडेड लिख भी चुका है। और आपको जैसा चाहिए आपको ऐसे ही बहुत इजी तरह से यहाँ पर आपको मिल जाएगा। जैसे यहाँ आपको साइड में बहुत सारे दिए हैं साउंड इफेक्ट, यहाँ से भी आप कर सकते हैं डाउनलोड। दोस्तों लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक दोस्तों। इंडियन हेल्पर टेक के साथ आप लोग का बहुत बढ़िया से स्वागत है। इंडियन हेल्पर टेक। अलविदा दोस्तों।